दुनिया की सबसे लार्जेस्ट प्लेन जिसका नाम है स्ट्रैटो लॉन्च, जो लंबाई में करीब 238 फीट, हाइट करीब 50 फीट, विंग स्पैन करीब 385 फीट, यानी कि किसी अमेरिकन फुटबॉल ग्राउंड के बराबर। इतने बड़े एयरक्राफ्ट को पावर देने के लिए इसमें 6X बोइंग 727 इंजन लगाई गई है, जिसके अंदर 6 इंजन यूज किया गया है। दोस्तों, ऐसा नॉलेजिंग वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो।